अमृत सेवा की टीम जो पूरे नेचुरल वातावरण आप देख रहे हैं, गाय के गोबर से बनने वाले उत्पाद, लक्ष्मी जी, कान्हा जी, गणेश जी, गोबर की घड़ियों के रिंग्स, हवन कंडे, तोरण के कंडे, गाय के गोबर से कृष्ण जी, राम दरबार, गणेश जी, इस प्रकार गाय के गोबर से बनने वाले अन्य उत्पाद, गाय के गोबर से ईंटें, कान्हा जी, विभिन्न प्रकार की सामग्री गाय के गोबर से तैयार की जाती हैं। तैयार करने वाले हमारे हंसराज जी पाटीदार खेड़ा से पूरे परिवार के साथ गौ सेवा और गौ उत्पाद निर्माण का कार्य करते हैं। आप इनसे ट्रेनिंग निःशुल्क ले सकते हैं। आप देख रहे हैं गोबर से बनी हुई ईंट इन्होंने ट्रैक्टर का टायर चढ़ा के एक्सपेरिमेंट किया था और रेगुलर पानी में रखकर भी एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है।